हेलो गाइज, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, तो आज के वीडियो में आप लोग को मैं सिखाने और बताने और दिखाने वाला हूँ कि होममेड वाटर हीटर दोस्तों जो होता है वो कैसे बनाते हैं। जो दोस्तों, इसको आप लोग एक जुगाड़ भी बोल सकते हैं दोस्तों। तो इसको बनाने के मात्र आप लोग को 2 से 5 रुपया तक ही खर्च पड़ने वाला है दोस्तों। तो देखिए, इसको बनाने के लिए आपके पास होना चाहिए एक प्लेट दोस्तों, उसके बाद कुछ वायर्स, ठीक है, और बस बन ही जाएगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है, ब्लेड को जिस तरह से आप वीडियो में देखें उसको 2 भाग में तोड़ देना है और एक ब्लेड में एक तार को छील के और ऐड देना है। ठीक है, और एक ब्लेड में एक तार, मतलब 2 तार को दोनों ब्लेड के टुकड़े में ऐंठ देना है। ठीक है दोस्तों, अगर जानकारी के लिए बता दो, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, देखिए शेयर कीजिए। इसी प्रकार के दोस्तों आप लोग को ठंडे में वीडियो देखने को मिलेंगे। और दोस्तों, आप लोग को माचिस से सलाई जो दोस्ती होती है, ठीक है, उसको उसके 2 तीली आप लोग को लेना है, उसका मसाला हटा देना है दोस्तों। और उसके बीचों बीच दोस्तों जो होता है वो दबा के दोस्तों ब्लेड के टुकड़े को फंसा देना है दोस्तों। सटाना नहीं है दोनों को आपस में, जिससे कि शॉर्ट हो सके। ठीक है, अगर शॉर्ट हो जाएगा दोस्तों तो आपके घर में जो फ्यूज होगा वो उड़ सकता है, या एमसीबी ट्रिप हो सकते हैं, ये आग भी लग सकते हैं। ठीक है, तो उसके बीच में कुछ गैप छोड़ देंगे दोस्तों। और ये दोस्तों, ये जो बना रहा है इसमें कोई धातु के बर्तन में इसे गर्म नहीं करेंगे पानी, ठीक है, प्लास्टिक में करेंगे। अगर धातु में करेंगे, अगर दोनों सट जाएंगे अगर उसमें, तो दोस्तों शॉर्ट सर्किट हो जाएंगे। ठीक है, तो ये ध्यान दें। ठीक है, और जब पानी गर्म करते वक्त आप लोग को ये पानी को छू के नहीं देखना है, ये गर्म हो रहा है, ये आपको लाइन बंद करके ही छूना है। सावधानी अब बरते, बच्चे लोग नहीं करें। ठीक है, तो ये बात आप लोग समझ गए होंगे। तो आप लोग इस प्रकार के देख के बना सकते हैं। देखिए, तो हम आप लोग को बता रहे हैं कि इस प्रकार से बनता है। सलाई की तिल्ली से बीच में कुछ गैप कर देते हैं। ठीक है, देखिए ये आप लोग का बन के रेडी हो चुका है दोस्तों। ये बात आती है अब टेस्टिंग के, तो टेस्टिंग करने के लिए दोस्तों हमने 1 मग पानी रखा है। ठीक है, इसमें इसको डाल देते हैं और डालने के बाद दोस्तों इसमें सप्लाई को ऑन कर देते हैं और देखते हैं किस तरह से पानी गर्म होती है और खौलती है। ठीक है, तो इसमें हमने इलेक्ट्रिसिटी का दोस्तों जो होता है वो सप्लाई ऑन करेंगे। ठीक है, लगा दिए हैं और देख लेंगे कहीं शॉर्ट उट तो नहीं है, यानी दोनों प्लेट आपस में सटे तो नहीं हो, उसको अलग कर देंगे, उसका लाइन दे देंगे। ठीक है, देखिए दोस्तों, तो लाइन जैसे ही दिए, ठीक है, इसमें बुलबुला शुरू हो चुका है। आप लोग वीडियो में देख सकते हैं। वीडियो में तो गर्म हुआ कि नहीं तो नहीं पता चल सकता, लेकिन बुलबुला तो आप देख सकते हैं। ठीक है, उसका दोस्तों थोड़ा देर में भाप जो होता है दोस्तों पानी का, वो ऊपर होने लगेगा। ठीक है, इसको वाष्प बोलते हैं। तो आप लोग को वीडियो में क्लियर दिखाई दिया होगा कि बुलबुला चालू है, मतलब पानी गर्म है। आप लोगों को ये बता देंगे कि ये दोस्तों बन तो गया, लेकिन कितना वाटेज का है, मतलब कितना वाट का या कितना एम्पियर ले रहा है, ये आप लोग को मैं बता दूंगा। बहुत कंप्यूटर बताते हैं हीटर के बारे में। ठीक है दोस्तों, ये 1.3 एम्पियर ले रहे हैं, मोटा मोटी 1 एम्पियर कहने का मतलब 250 वाट का ये दोस्तों हीटर आपका हुआ। ठीक है, 250 वाट, जैसे 1000 वाट का होता है तो ये 250 वाट का है। ये कहने का मतलब 4 घंटा चलाइएगा आप अगर, तो 1 मिनट बिजली आपका खा जाएगा। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगले वीडियो में आपसे मिलता हूँ।